हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube चैनल पे। और आपका भी ऐसे ही फर करता है चलते वक्त और इसमें नॉइज़ कर रहा है, ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। इसमें इशू क्या है? किसी भी कंपनी का एसी हो उसमें ये नॉइज़ आ रही हो या फिर फर की आवाज़ आ रही हो, कहाँ से आ रही है? किसी भी कंपनी का एसी हो उसमें सेम इश्यूज होते हैं। तो हम इसको मैं आपको आवाज़ दिखाते हैं कैसे कहाँ से आती है। कोई इतना डरने की ज़रूरत नहीं है। कईयों के कई मुझे कमेंट भी आ रहे थे कि यहाँ पे उनका जो नया एसी है 2 महीने हो गए, 3 महीने हो गए और ये आवाज़ करने लग गया है। तो इनका घबराने की ज़रूरत नहीं है। सो मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि ये देखिए, जो हमारा किसी भी कंपनी का एसी हो, ठीक है। तो ये जैसे कि एसी चल रहा है रात को, आप सबको पता कि रात को ज़्यादातर आवाज़ रात को हमें डिस्टर्ब करती है, क्योंकि रात को सब चीज़ें बंद हो जाती हैं, हॉर्न वगैरह बंद हो जाते हैं। इस वजह से यहाँ पे आपको ये आवाज़ है वो क्लियर सुनाई देगी। तो रात में आपने जरूर चेक करना है कि आपकी आवाज़ है वो कहाँ से आ रही है। और ज़्यादातर लोगों का कहना है कि उनकी आवाज़ है ब्लोअर से आ रही है। और मैं आपको चेक करवाता हूँ। जो पहले बेसिक काम है वो अपना जो ऊपर का जो आपका एयर फिल्टर है वो पहले क्लीन कर लेना पहले। उसके बाद आप जरूर चेक कर लेना, ठीक है। कि बार ऊपर ब्लोअर मतलब ऊपर जो हमारा जो होता है फिल्टर होता है वो बंद हो जाता है। बंद होने के कारण कि लोड पड़ता है ब्लोअर पर, उस पर भी प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। ये बट हमारे एसी में ये प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ज़्यादातर एसी यहाँ पे देखिए, जैसे कि स्विंग में कई बार लोग कह रहे थे स्विंग में प्रॉब्लम आ रही है। देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये स्विंग है, ये आप चेक कीजिए। इसमें कई पुराने एसी की वजह से यहाँ पे ये घिस जाते हैं। इसमें से यहाँ पे ये हो मतलब यहाँ पे इसमें इश्यूज आ जाते हैं। इसमें आप जो चेक कर लेना। इसमें आप वैसलीन जरूर लगा लेना, इसमें भी प्रॉब्लम आ जाती है। इसमें भी थोड़ा सा वैसलीन वगैरह यूज़ कर लेना कि ये पुराने की एसी होते, बट नई एसी में क्या इशू है ये हम आपको दिखाते हैं। बट मैं पहले इसको कंफर्ट मोड पे कर देता हूँ क्योंकि मैं आपको पूरा दिखा पाऊँ, ठीक है। कंफर्ट मोड पे मैंने इसको कर दिया है। तो आज की आवाज़ आपने कहाँ से चेक करनी है मैं आपको अभी दिखाता हूँ। जैसे कि ये देखिए, आप ये ब्लोअर है हमारा चल रहा है। आप अपना ब्लोअर चेक कर लेना कि उसमें यहाँ पे कोई भी टूटा वगैरह तो नहीं अंदर। ब्लोअर कोई भी पत्ती, एक भी पत्ती टूटी होगी तो उसमें वो नॉइज़ करेगी। ऐसे कि अभी मतलब कुछ टाइम के बाद 10-15 मिनट एसी जब चलता है हमारा वो वाइब्रेशन करने लग जाता है। दोस्तों इसकी मैं प्रॉब्लम दिखाता हूँ। इसमें नई इशूज़ क्या आ रहे हैं नई एसी में। जैसे कि ये देखिए अंदर की स्विंग है, इसकी पत्ती अंदर से वाइब्रेशन कर रही है। देखो ये देखो, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो ये वाइब्रेशन करता है, ये देखो पत्ती हिल रही है ना, ये धीरे धीरे वाइब्रेशन करना स्टार्ट कर देगी अंदर से। ये प्रॉब्लम आपकी प्रॉब्लम है वो करेगी, ठीक है। ये देखिए तो आपने ये प्रॉब्लम देखी है, ये एसी में ये प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि जो अंदर बाहर की स्विंग में भी कई बार प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। ये देखिए इसमें कई बार ये लूज हो जाती हैं। और ये अंदर की स्विंग आप जरूर चेक करना कि अंदर की स्विंग यहाँ पे ऊपर उन्होंने कोई भी यहाँ पे देखिए ऊपर की तरफ से कुछ भी उन्होंने नहीं दिया। ये देखिए कि यहाँ पे स्पॉट वगैरह नहीं दी क्योंकि ये पत्तियाँ जो है वो काफ़ी मतलब पतली हैं। वो ऐसे ऐसे अंदर से ऐसे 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 करती हैं, वो वाइब्रेशन कंपन वाइब्रेशन होती है, इस वजह से आवाज़ आती है। जैसे कि हवा के प्रेशर से वो पत्तियाँ ऐसे ऐसे करती हैं। ये देखिए मैं आपको चेक करवाता हूँ, देखिए आप ज़रूर। अब मुझे थोड़ी थोड़ी सी आवाज़ आ रही होगी, आप मैंने भी माइक नहीं यूज़ किया हुआ क्योंकि उसमें आपको हवा की एयर की आवाज़ आ रही होगी इसमें, ठीक है। तो इस मुझे थोड़ा सा रात को आप यूज़ करोगे इसमें कर की आवाज़ आती है, ऐसे ऐसे कंपन का होती है। मैं आपको दोबारा चेक करवाता हूँ। आपने यहाँ पे ये कंपनी कई में ये प्रॉब्लम आ रही है एसीज़ में, ठीक है, क्योंकि उन्होंने ऊपर की साइड वो सपोर्ट नहीं दी क्योंकि ऊपर से वो ऐसे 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 कंपन पैदा होती है, इससे प्रॉब्लम होती है। ये मैंने आपको दिखाना था। बाकी आप ज़रूर बताइए कि आपका सपोर्ट नहीं दी उन्होंने। तो देखिए इसमें इश्यूज यही आ रहे हैं। बाकी आपको वीडियो के बारे में आपने कुछ ही पूछना है हमसे पूछ सकते हैं। आने वाली वीडियोस के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय दोस्तों।